नाजिम इससे पूछ क्या कौन सी गाली बक के गई है, इसका डायनासोर बना दूंगा मारते मारते। साले हमारे भाई को मारता है और कल से कड़ी चावल ठंडे पड़े हैं, धनिया दे हमारा। ए कौन है तू, रास्ते में साइड। मुझे तुम्हारा माल चाहिए, अल-फलाक इंसुविनिसेंस माल। अरे भाई साहब कोई सी भी लैंग्वेज में बोल लो, इसे समझ में नहीं आगा।